बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम अहबाब को ये आप देख लें, ये जो रेमेडी है ये नज़ला ज़ुकाम के लिए है। इसके अंदर जो है हम ज़ीरा पाउडर ले रहे हैं और ये सिनेमन पाउडर है। ये देख रहे हैं आप, सिनेमन पाउडर, ज़ीरा पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर। ये ब्लैक पेपर पाउडर इसके अंदर नज़र भी आ रहा होगा। ये सिनेमन है, ज़ीरा पाउडर, कोरिएंडर पाउडर और ये सिनेमन पाउडर। नज़ला ज़ुकाम का शर्तिया इलाज, इसका कावा बनेगा, देखिए आगे तक वीडियो को। दोस्तों, नज़ले ज़ुकाम के लिए मैंने जो है ना आधी चमची सिनेमन पाउडर, आधी चमची ब्लैक पाउडर, एक चमची जो है कोरिएंडर पाउडर यानी कि ज़ीरा पाउडर, और मैं 3 कप जो है इसके अंदर बना रहा हूँ 3 अफराद के लिए। और कोशिश ये कीजिएगा कि 4 साल तक की उम्र के बच्चों को जो है ये नहीं देंगे, उससे ऊपर के जो बच्चे हैं वो पी सकते हैं। और जब ये कावा जो है आप इसमें 4 कप पानी लेंगे और उसमें से कम 1.5 कप जो है वो स्टीम बन के जब उड़ जाएगा, भाप बन के, तो बाकी जो रह जाएगा वाटर कावा, उसको आप मतलब जो है डिस्ट्रीब्यूट कर दें और पी लें। इंशाल्लाह ताला जो नज़ला है वो इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा। ये देख रहे हैं, ये 4 कप पानी मैंने लिया और उसके अंदर ये जो मटेरियल मकदार आपको बताइए इतनी आपने लेनी और इसको उबलने देंगे ना तब तक 1.5 पानी जो है वो भाप बन के नहीं उड़ जाता। दोस्तों, कलौंजी जो है ये नज़ला ज़ुकाम वाले कावे में बहुत ज़रूरी है। तो मैं 4 कप बना रहा हूँ, तो आप कलौंजी की मकदार भी देख लें। कलौंजी भी इसके अंदर पकेगी। तो हमारी क्या क्या इंग्रेडिएंट हो गई? सिनेमन पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, कोरिएंडर नहीं, क्यूमिन सीड, ज़ीरा पाउडर और कलौंजी। दोस्तों, चीनी की जगह जो है इसके अंदर हनी जो है वो मिलाएं और इंशाल्लाह ताला हर किस्म के नज़ले से जो है वो जान छूट जाएगी। ये देख लीजिए, ठीक है। ये कावा तैयार हो गया, इनको कपों में निकालें और शहद मिलाएं और दिन में 2 दफ़ा पी लें और फिर गैप देने 3 दिन का, फिर पी लें इंशाल्लाह ताला। तो ये हमेशा के लिए नज़ला ज़ुकाम, खांसी, हर चीज़ से आपको आराम आ जाएगा।